हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर रियांजली चैनल। सो गाइस अभी हम लोग आए प्लांट लगाने के लिए। और देखिए कितना छोटा सा प्लांट है, बहुत प्यारा है ना। यहाँ पे और भी बहुत सारे प्लांट है, रुकिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये गुलाब का पौधा है, इसका नाम मुझे नहीं पता। ये भी रोज है और ये भी रोज है, ये भी रोज है, इसका नाम मुझे नहीं पता। ये फूल कितना सुंदर है, आप देखिए, है ना बहुत प्यारा। और दिखाती हूँ मैं रेड कलर का, ये देखिए ये कितना सुंदर है। ये इसे कहते हैं अड़हुल का फूल। और देखिए कितना सारा प्लांट लगाई हूँ मैं। और आपको पता है इधर सब्जी का भी पौधा है, रुके मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए गोभी, और यहाँ पे बहुत सारा गोभी आप देख सकते हैं। और ये